तो हेलो गाइज, कैसे हो सभी लोग। तो मेरा नाम है शाहबाज और वेलकम टू माय चैनल मूवीबाज। तो गाइज आज आपके लिए एक अपडेट लेकर आया हूं मैं, बहुत ही सॉलिड। रणबीर कपूर की मोस्ट ब्रूटल मूवी एनिमल, इस मूवी का दूसरा पार्ट भी बनने जा रहा है। जिस लेवल का खून खराबा इस मूवी के अंदर दिखाया गया था वो फर्स्ट टाइम था इंडियन मूवीज में। लेकिन इसके बाद फिर किल मूवी आई और उसके बाद मार्को मूवी ने तो बिल्कुल आतंकी मचा दिया ब्रूटल मूवीज के मामले में। लेकिन एनिमल मूवी का दूसरा पार्ट जिसका अनाउंसमेंट भी हो चुका है और उसका टाइटल रखा गया है एनिमल पार्क, तो इस मूवी के अंदर जो खून खराबा दिखाया जाएगा वो नेक्स्ट लेवल होगा। पर फिलहाल तो संदीप रेड्डी वांगा अपनी स्प्रिट मूवी के साथ बिजी हैं। जब वो स्प्रिट मूवी की शूटिंग कंप्लीट कर लेंगे, जो कि प्रभास की मूवी है, फिर उसके बाद वो एनिमल पार्क मूवी पर काम शुरू करेंगे। तो ऐसा बोला जा रहा है कि ये मूवी 2027 या फिर 2028 तक रिलीज होगी। तो गाइस कैसी लगी अपडेट कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।